हेलो मेरे दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आज हम बात करने वाले हैं सीएनजी के बारे में। ये गाड़ी ग्रैंड आइटन पेट्रोल है, इसमें सीएनजी लगी हुई है, मिसिंग कर रही है और पिकअप नहीं आ रहा। तो हम लोग इसको ठीक करेंगे आज आपके साथ मिलके। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो आइए, मेरी ग्रैंड आइटन स्टार्ट है इस टाइम पर। इसमें सीएनजी लगी हुई है आउटसाइड और स्टार्ट गाड़ी आइडल है, आप देख रहे होंगे। लेकिन साथ में ये माल फंक्शन लाइट, जिसको हम लोग MIA लाइट बोलते हैं या इंजन चेक लाइट बोलते हैं, ये ब्लिंक कर रही है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, तो पहले हम लोग देखेंगे कि भाई कोई जनरेट कोड तो नहीं है इसके अंदर, कोई किस तरीके का कोड तो नहीं है, वो हम लोग देखेंगे। और मैं इसके अंदर स्कैनर लगाता हूँ, आपके पास भी कोई स्कैनर हो तो आप भी वो स्कैनर लगा लें। मेरे पास इस तरीके का एक स्कैनर है, वो मैंने लगाया है इसके अंदर। और इसमें कोड आ रहा है सिलेंडर 4 नंबर मिस फायरिंग डिटेक्टेड। तो गाड़ी के जो 4 नंबर सिलेंडर है इंजन का, उसमें कोई मिस फायरिंग हो रहा है, जिसकी वजह से वो लाइट भी ब्लिंक कर रही है और ये कोड भी जनरेट हो रहा है। तो अभी हम लोग इसमें और एक चीज़ देखेंगे। अभी हम इसमें डेटा में जाएंगे। आपके पास भी कोई टैब हो तो आप कोड और डेटा जरूर चेक करें। तो डेटा में जाने के बाद आप इसको लाएंगे मिस फायरिंग के डेटा पे। ये मिस फायरिंग पे अगर हम लाएंगे तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये 4 नंबर में आप देख रहे होंगे कि आपका कभी इतना सारा मिसिंग हो रहा है, काउंटिंग आ रहा है, देख रहे होंगे लाइव में। अगर ये जो ये चलती गाड़ी में कोड आता है तो देखेंगे आप 364 65 इतनी बार मिस फायरिंग हो रही 4 नंबर में। यहाँ पर भी 4 नंबर में है और यहाँ पर भी 4 नंबर में है, देख रहे हैं आप। तो इसका मतलब प्रॉब्लम मेरे और किसी सिलेंडर मिसिंग का नहीं है इशू, ओनली 4 नंबर में इशू, जिसका पेंडिंग कोड भी आ रहा है। तो अब हम शुरू करेंगे कि क्या मिलेगा इसमें। आइए चलते हैं वीडियो पे। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे। तो हमने देखा कि इसमें ना इंजेक्टर में एक वायर लगा हुआ है सीएनजी का। तो हमको ये भी देखना होता है कि पहले हमारा 4 नंबर काम नहीं कर रहा तो उसमें क्या क्या हो सकता है। तो इसमें इग्निशन मतलब करंट और अपना फ्यूल। तो 4 नंबर में 2 ही काम करेंगे, इग्निशन और अपना फ्यूल जाएगा इंजेक्टर से। तो इंजेक्टर का मैंने वायर निकाला है और उसके बाद भी गाड़ी मिसिंग कर रही है अभी भी। तो अब मैं क्या चेक करूँगा, अब मैं इग्निशन सिस्टम चेक करूँगा कॉइल लगा के। तो मैं दूसरी कॉइल लगाता हूँ, फिर चेक करता हूँ कि इसमें दिक्कत है या नहीं है। मैं प्लग खोल लेता हूँ, प्लग खोल के कंडीशन देख लेता हूँ, फिर उसके बाद कॉइल लगाऊंगा। देखिए प्लग मेरा शॉर्ट नहीं है और ये काम नहीं कर रहा क्योंकि ब्लैक हो रहा है, काम नहीं कर रहा है ये वाला मेरा सिलेंडर। तो प्लग मेरा ठीक है। तो अब मैं कॉइल लगाता हूँ। प्लग मेरा ठीक है, मैंने अभी इसमें कॉइल लगाई है। अब मैं इसको कॉइल पे गाड़ी स्टार्ट कर देखता हूँ कि प्रॉब्लम अभी है या नहीं है। ये न्यू कॉइल लगाने के बाद मेरी गाड़ी स्टार्ट की है। तो अभी भी आप देख रहे होंगे ये 4 नंबर में जो मिसफायरिंग है अभी भी सेम हो रही है। तो इसका मतलब क्या है, गाड़ी अभी भी मिसिंग कर रही है। तो अब मैं क्या करूँगा, तो मुझे एक चीज़ चेक करनी पड़ेगी, इसका ये वाला इंजेक्टर किसी गाड़ी में इंटरचेंज करना है यहाँ पर, या चेंज कर देख लूँगा मैं। अगर चेंज करने से प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होती है तो इंजेक्टर ख़राब है, तो मैं देखता हूँ। आइए शुरू करता हूँ। इंजेक्टर मैंने 4 नंबर वाला 1 नंबर में लगाया है, लेकिन सेम इशू अभी भी वही के वही कि 4 नंबर में ही मिसफायरिंग है। तो अब मुझे क्या करना चाहिए, अभी मुझे क्या करना चाहिए, मेरा इग्निशन भी ठीक है, मेरा फ्यूल भी ठीक है। तो मुझे क्या करना चाहिए, मुझे अभी इसका इंजन का कंप्रेशन चेक करना चाहिए। हो सकता है कि भाई इंजन का कंप्रेशन वीक है, जिसकी वजह से 4 नंबर का ही रैंडम मिसफायरिंग कोड आ रहा है। तो आइए इंजन कंप्रेशन चेक करते हैं। इंजन कंप्रेशन चेक करने के लिए सबसे पहले आप इसका इंजेक्टर वाला फ्यूज निकाल दें। ये वाला इसका फ्यूज निकाल दूंगा मैं अभी। इंजेक्टर फ्यूज निकालने के बाद मैं चारों इसके स्पार्क प्लग खोलूँगा और साथ ही इंजेक्टर के कपलर निकाल दूंगा और इग्निशन के कपलर भी निकाल दूंगा, ताकि फ्यूल और करंट मेरा सिलेंडर पर नहीं जाए। तो आइए कंप्रेसर चेक करते हैं इसका हम लोग। तो मैं ये गेट लगा रहा हूँ इसके अंदर। हेलो, सबसे पहले मैं 4 नंबर प्रॉब्लम है, 4 नंबर का ही चेक करूँगा सिलेंडर का कंप्रेशर। तो वही चेक करते हैं। मैंने इग्निशन निकाल दिया और फ्यूज भी निकाल दिया। अब मैं इसको चेक करता हूँ।
कंप्रेशन वीक है। ये मेरा 8 kg के समथिंग आ रहा है, तो ये कंप्रेशन वीक है। तो 4 नंबर में ही प्रॉब्लम है। तो इसका मतलब क्या है, मेरे इंजन में डिफेक्ट है, हेड का प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से आइडल में गाड़ी मिसिंग कर रही है और 4 नंबर का प्रॉब्लम आपके सामने कोड आ रहा है। तो बाकी का अगर मैं चेक करता हूँ, मैं दूसरा सेंटर चेक कर देता हूँ एक बार और। 3 नंबर का चेक कर रहा हूँ, 3 नंबर का चेक कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि आपको कंफर्म कराऊँ कि 4 नंबर फॉल्ट है या नहीं है। तो मैं इसका प्रेशर डाउन कर दिया 3 नंबर का। चलिए अब देखेंगे आप कि इसका अप्रोक्स 13 kg आ रहा है, यानी कि 150 PSI से ऊपर है। तो मेरा 3 नंबर का जो कंप्रेशन है वो सही है। 4 नंबर में प्रॉब्लम है, तो 4 नंबर का ही फॉल्टी था, आपको मैंने दिखाया था। तो आप इस तरीके से इंजन की मिसिंग कोई भी हो, CNG गाड़ी कोई भी मिसिंग हो, आप देख सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप चेक कर सकते हैं और प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। आपको कन्फ्यूजन रहती है कि CNG गाड़ी है तो मिसिंग है किस टाइप की है, कन्फ्यूजन रहती है प्लग ख़राब है, कॉइल ख़राब है। तो मैंने आपको ये दिखाने की कोशिश की है कि स्टेप बाय स्टेप कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है CNG गाड़ियों में, लेकिन आप प्रोसेस से काम करेंगे तो जल्दी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। बने रहिए मेरी वीडियो पे।